गाइस ये है 20 रुपए की थम्स अप, जो कि हम लोग गाइस इसको बहुत ही पीते हैं। पर गैस क्या आपने कभी सोचा है इसको बिना टकार पी रहे गाइस ये चैलेंज कंप्लीट करना है? तो अभी तक ये चैलेंज गाइस यूट्यूब पे किसी ने भी भाई पूरा नहीं किया है। तो चलिए गाइस हम ट्राई करते हैं। तो चलिए गाइस पहले गाइस इसको ढक्कन खोल लेते हैं, फिर गाइस पी के देखते हैं। तो गाइस पहले गाइस कुछ भी नहीं हुआ, नॉर्मल ही रहा। मुझे लग रहा था गाइस ये मैंने चैलेंज पूरा कर ही दिया, और फिर गाइस पूरी खत्म करने के बाद और गाइस एंड में कुछ ऐसा हुआ। आखिरकार डकार गाइस आ ही गई। तो गाइस इस चैलेंज गाइस यूट्यूब में किसी ने भी पूरा नहीं कर पाया गाइस। अगर गाइस आपको भी गाइस कोल्ड ड्रिंक पीनी है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपके लिए हम भेजेंगे कोल्ड ड्रिंक। मिलते हैं ऐसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।